हल्का लग रहा है। बहुत कम हुआ है दर्द जी। हाँ, और अभी बहुत अच्छा फील कर रही हूँ। क्या नाम है? नाजिया। ओके, आपको क्या तकलीफ है? मुझे बैक पेन है और इधर गले का थोड़ा सा नेक पेन है? नेक पेन। तो मेरी बेटी ने बताई आपके बारे में तो मैं जी। यहाँ आई इधर। अच्छा, और ये आपको कब से पेन है? ये मेरे को भी मतलब काफ़ी टाइम से है तो कम हो रहा ही नहीं इधर मुझे। अच्छा, आपने कुछ ट्राई किया ट्रीटमेंट? नहीं अभी तक तो कुछ नहीं किया। मेडिसिन वगैरह? हाँ गोली खाती थी। अरे टैबलेट। कब से हो रहा है पेन आपको? 5-6 महीने हो गए। 5-6 महीने हो गए। ठीक है, यहाँ पे लो बैक में होता है ना? हाँ यही है मेन। और यहाँ से आपको पैरों में कुछ नसें खींचती है? नहीं पैर खाली मुझे ना रात को थोड़ा दर्द होता है दिन पैर में में नहीं होता है दिन में रात को। और ये इधर थोड़ा सा पेन होता है ना तो थोड़ा सा सूजन चढ़ जाती है इस पे। ओके, कमर में? हाँ ओके, सर दर्द वगैरह? सर भी थोड़ा थोड़ा दर्द होता है ये सब बीच में ही होता है। आपका ये गर्दन भी थोड़ा सा आगे है। ये बहुत होता है मुझे यहाँ से यहाँ पे यही पूरा पेन stiffness होता है। रहता हाँ पूरा ना? हाँ ठीक है, हो जाएगा। शुरू करें? हाँ। चलिए, सांस लीजिए, छोड़िए। लूज। अच्छा लगा। बड़ी लूज। कैसा रहा? बहुत अच्छा। बस आराम से रिलैक्स रिलैक्स। उठो नहीं। नहीं लेटो लेटो। ये देखिए, यहाँ पे देखिए, थोड़ा छोटा बड़ा दिख रहा है, हल्का सा। अब ये पैर पे थोड़ा ज़्यादा वजन देते हो। हल्का छोड़िए, लूज। हल्का लूज। ये देखिए, रिबन हो गया एकदम, क्योंकि यहाँ पे ना थोड़ा ज़्यादा गैप कम हो गया था। आप ज़्यादा वेट देते हो इस पैर पे, इस वजह से थोड़ा गैप कम था। तो अभी कैसा, यहाँ पे वो थोड़ा सा फूटा, यहाँ पे बहुत अच्छे से फूटा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम थी। तो कैसा हमने थोड़ा स्पेस ओपन अप किया ऐसा, जिसका जितना स्पेस उसका होना चाहिए। हल्का लूज, सांस लो, सांस छोड़ो। सांस लो, सांस छोड़ो। हल्का लग रहा है। लूज, हल्का लूज। टपली हो गई यहाँ पे। एक साथ अच्छा खुला उनका। हाँ। ये अपने ये ओपन अप किया अपन ने। ओपन अप करते हैं तो ब्लड सप्लाई इंप्रूव होता है पीछे के दिमाग में, तो हेडेक, चक्कर, वो सब स्टिफनेस वगैरह थोड़ा कम हो जाता है। कान खोलने में कोई रिएक्शन नहीं है। फोड़ते हैं वो सब। अच्छा। सर भी फोड़ते हैं। हाँ ऐसे करके ना, ऐसे हाँ। ऐसे करके, हाँ। फोड़ने में एक्सपर्ट है तो मेरे से क्यों डरते हैं फिर? वो तो फोड़वाना चाहिए बिंदास। वो तो मुझे थोड़ा ये गर्दन थोड़ा डर लगता है मुझे। डर ना, कैसे खुला तो अच्छा लगा ना? हाँ अभी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है मुझे। बैक पेन का भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। जी, सर उठाइए, बाल पीछे लीजिए, बस छोड़िए। अभी ना हम क्या करेंगे पता है? आपका जो पूरा स्पाइन है उसको स्ट्रेच करेंगे, खींचेंगे खाली, खींच खींच के थोड़ा थोड़ा गैप बनाएंगे सर। इसमें कुछ फोड़ना होता नहीं है, बस ये एक स्ट्रेचिंग है। साइड में थोड़ा बेड पकड़िए ताकि आपका ये बॉडी कपड़ा स्लीप होकर पीछे ना आए। बॉडी एकदम रिलैक्स रखिएगा, खाली स्ट्रेच करिए बस।
सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। पर कमर हिल गया। फूटा कहाँ तक? यहाँ तक आवाज है ये सब। बहुत सारा फूटा, हाँ अच्छी से। जरूरी था फूटना। मैं आपको बता देता ना पहले तो शायद आप रेजिस्ट करते, क्योंकि ये थोड़ा कैसा है कि ये थोड़ा हैवी चीज़ है ऐसा, पूरा स्पाइन स्ट्रेच करना, गर्दन खींचना, तो थोड़ा कभी भी डर जाता है। तो कैसे आप रेजिस्ट करोगे तो कोई मसल पुल हो जाएगा तो पेन आएगा। उससे बेटर मैं आपको नहीं बताओ एंड देन कर लूँ तो थोड़ा बेटर। तो क्या बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है? हाँ, पूरी बॉडी एकदम हल्की Free हो गई। लग रही है। ठीक है, बैठिए। लूज। उनका तो फोड़ चुके थे ना। क्या होता है ना, जैसे ये एवरीडे बेसिस पे हम ये हाथ इतना ऊपर ही लेके जाते हैं ना, इससे ज़्यादा तो अपना हाथ लेके जाते नहीं, क्योंकि कुछ एक्सरसाइज वगैरह चल नहीं रहा है। वो ऑल ऑफ सडन पीछे लेके जाएगी, फिर और झटका मारेगा तो थोड़ा दर्द आता है। तो अभी आपको कैसा लग रहा है? अभी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। बैक पेन कैसा है, नेक पेन कैसा है? बैक पेन मेरे को भी थोड़ा सा अच्छा लगा है, क्योंकि जब आई थी मैं तभी थोड़ा था मुझे बैक पेन, और इधर का भी बहुत कम हुआ है दर्द। जी। हाँ, और अभी बहुत अच्छा फील कर रही हूँ। अच्छा, कितना परसेंट हम पूछेंगे तो आपको अच्छा लग रहा है? 100%। 100% अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। अरे पेन कब से था आपको? मेरे को 4-5 महीने से था। अच्छा, अभी काफ़ी बेटर। अभी बेटर है, काफी बहुत ही अच्छा है। थैंक यू। Thank you.